श्री कृष्ण कहते हैं, दुनिया का सबसे महंगा सुख आप जानते हो कौन सा है? वो है प्रेम, जो निःशुल्क होते हुए भी हर किसी को आसानी से नहीं मिलता। धन, पद और शोहरत इंसान को बाहरी सुख तो दे सकते हैं, लेकिन प्रेम दिल को वो शांति देता है जो किसी और चीज से संभव नहीं। प्रेम खोकर इंसान सबसे निर्धन बन जाता है और प्रेम पाकर वो सबसे धनी। इसलिए प्रेम को संजो कर रखो, यही जीवन की असली अमीरी है। राधे राधे।